यहाँ पर डब्बे आपको देखो नॉर्मल ब्रांडिंग वगैरह कर रखी है, साइड में कुछ की हाइलाइट्स दे रखे हैं। कंटेंट पैकेज की बात करूँ मैं यहाँ पे तो आपको सबसे पहले आपका फोन मिल जाएगा, फोन के साथ में आपको कवर मिल जाता है, यहाँ पर टीपीयू नॉर्मल दे रखा है। उसके अलावा मिल जाएगा आपको एक चार्जिंग ब्रिक आपकी, और यूएसबी टू टाइप सी केबल आपको यहाँ पर जो है अवेलेबल कर रखी है। सिमुलेटर टूल मिल जाता है, यानी कि पिन मिल जाएगी आपको, और कुछ कागज वगैरह दे रखे हैं जिनको रीड करना था तो आप रीड कर सकते हो। वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी, हम डिटेल में आपको समझाने के लिए यहाँ बैठे हैं। बट बात कर लेते हैं अब सीधे फोन को लेके। तो फोन का जो डिजाइन है वो पर्सनली मुझे इंप्रेस किया, क्योंकि डिजाइन सेगमेंट की जब हम लोग बात करते हैं तो